प्राइमस कैसेट्स। आइए प्रेमी सज्जनों, आप सभी से करवत निवेदन, जैसे कि आप पहले से शांति बनाते हुए जिक्री वचनों का जो कार्यक्रम सुनते हुए आ रहे हैं, वो आनंद लेते हुए आ रहे हैं, उसी तरीके से लेते रहे। आइए सभी कलाकार बारी बारी से कुछ ना कुछ अच्छा प्रसंग, कुछ ना कुछ अच्छी बातें, सुंदर सुंदर बातें आप लोगों को समक्ष सुनाते हुए जा रहे हैं। लेकिन आप सभी के श्री चरणों में सबसे पहले कुमारी प्रिया चौधरी बुलंदशहर की तरफ से हाथ जोड़कर प्यार भरा नमामि नमस्कार व राम राम। आइए, जैसे कि भैया जी कवि ने अपनी कलम को उठाया, दो सुंदर शब्दों में लिखा। क्या लिखा सुनिएगा। तुलसी वहां न जाइए बाबा, चाहे कंचन बरसो के आवत ही आदल करे और जावत जाइए रोई। तुलसी ऐसे मित्र घर जी। ई को कम कर दो। 101 रुपए का पुरस्कार हमारे अंकल जी दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए, कवि चेतावनी दे रहे बंदे, अरे तू इस संसार में आया है और ये इंसान इस संसार में आकर के केवल खाने पीने, हंसने गाते, सोने बैठने में ही अपने समय को व्यतीत कर देता है। लेकिन प्रेमी सज्जनों, कवि चेतावनी दे रहा है कि 2-4 मिनट, 1-2 घंटे उस भगवान का भजन करना हमारा परम कर्तव्य बनता है। चाहे किसी भी देवी देवता का नाम ले, लेकिन कुछ मिनट के लिए, कुछ क्षण के लिए उस भगवान के चरणों में हम सभी को जाना चाहिए। सुनिएगा भैया जी क्या कहने लगा। और ब्रह्मा भज चाहे और विष्णु भज चाहे, चाहे भजले पूछरी कलौठा है। अरे ब्रह्मा भज चाहे और विष्णु भज चाहे, तू भजले पूछरी कलौठा है। क्यों? अरे काहे तबिते और लुढ़क रहे, कर्म तू खोटा है। क्यों? अरे जो तू अपनी मुक्ति चाहे, छोड़ कर्म तू खोटा है। क्यों? अरे यम के दूत पकड़ ले छावे। भैया जरा जी, आपका भी
धन्यवाद। अरे यम के दूत पकड़ ले जामे, यम के दूत पकड़ ले जामे, तेरी हाथ तेरी ओ तेरी पर कमर पे सोता है, ब्रह्मा भज चाहे जगह पर लगाइए जहां पर कि हमारी बड़ी बहन जी इंद्रेशी अपने वचन को छोड़ करके गई थी। आज घर में बाबा साहब रानी गंगा ने अपने 8 पुत्र को भी बहाने के लिए जैसे चलती ही, तो आज राजा शांतनु से रहा नहीं जाता। आज रानी गंगा का हाथ पकड़ लिया। आज कहा रानी, अरे तू इस 8 पुत्र को गंगा में नहीं बहा सकती। क्यों? क्योंकि इसको भीख समझ के तू मेरी झोली में डाल दे। हाँ प्रेमी सज्जनों, आज जब इतने वचनों को सुना तो रानी गंगा जवाब दे रही है, महाराज सुनिए, इस 8 पुत्र को मैं आपको समर्पित जरूर कर दूंगी, लेकिन मुझे केवल 1 घंटे की मोहलत दीजिए। आज रानी गंगा 1 घंटे की मोहलत लेकर के बाबा साहब अपने उस 8 पुत्र को जिगर के टुकड़े को लेकर के और देवलोक में पहुंच जाती है, जहां पर की सभी देवों की सभा लगी हुई थी। भैया जी आज सभी देवों से हाथ जोड़ करके और रानी गंगा भैया जी निवेदन कर रही है, विनती कर रही है, प्रार्थना कर रही है। कैसे? और कहूं जोर के और हाथ सुनो मेरी, और ये बात देव चित्त और लाई, और आज त्योहारे बीच में भैया, आज त्योहारे बीच में और गंगा अपने बेटा लेके आई, अरे बेटा लेके याद है। क्यों? अरे धरो जरा सो ध्यान दो। महाराज आपसे मेरा निवेदन है, क्या? अरे धरो जरा सो ध्यान दो, वरदान ये अच्छा खासा, अरे कैसे उम्र गुजारे गोया ते रुक गयो करो। लेकिन महाराज बाबा साहब सभी कलाकार आपको कुछ ना कुछ उपदेश में सुना करके जा रहे हैं, लेकिन बताए कि इंसान अपने ऊपर बहुत ज्यादा घमंड करता है। बाबा साहब कहता है कि जो भी कुछ हूँ सिर्फ मैं हूँ, मेरे अलावा और कुछ नहीं है। लेकिन भैया जी उपदेश में जवाब दिया, क्या बताया? क्या? अरे बली और बाली भी भैया, अरे बली और बाली वीर अच्छे अच्छे रणधीर
दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद भैया जी। आज ब्रह्मे रानी गंगा ने कहा महाराज मेरे पुत्र को आप ऐसा आशीर्वाद दीजिए जो कि इसे अपनी जिंदगी में कभी भी दुख देखना भी नसीब ना हो। भोगने की तो बहुत दूर की बात है, लेकिन आज सभी देव पूछ रहे बेटी गंगा पहले तू हमको एक बात बता, ये छोटा सा बच्चा है, अभी से दुनिया में इसने पहली सांस ली है, ये बता कि इसने भला पाप क्या कर दिया, इसने गुनाह क्या किया है। आज रानी गंगा कह रही है महाराज सुनिए, इस जन्म में तो इसने कोई पाप नहीं किया, लेकिन इसने अपने पिछले जन्म में एक बहुत बड़ा पाप किया था। क्या कि वशिष्ठ मुनि की कामधेनु को, वशिष्ठ मुनि की कामधेनु को ये आठों गए चुराने को, अरे मुनि परे ललकारी आठों भज दिए जाने, सो आठवों वसु यही मेरा बेटा महाराज, आठवों वसु यही मेरा बेटा जो खूंटा चोर खाया, क्योंकि ये गाय खोल तो ये पाप मेरे बेटे ने किया है। बाबा साहब गौधन की चोरी सबसे बड़ी चोरी बताइए इस दुनिया के अंदर। सुनिएगा आज वो वशिष्ठ मुनि उन आठों देवों को बाबा साहब श्राप दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं भैया जी? भले